देखिए मुख्तलि फार्म हाउसेज है तो उसके अंदर अच्छा, में अच्छा, मतलब वो फिर अच्छा, एक सही। मार्केटिंग सही बिल्कुल तो तो बिल्कुल से बिल्कुल से तो नहीं बस ये है कि हम लोग अपने शौक के उससे पलवा जरूरी नहीं है कि दिखावा हो क्या नाम है शान पाकिस्तान वालेकुम नाजरीन हम इस वक्त गुलशन इकबाल में मौजूद हैं यहाँ पर माशाल्लाह एक से बढ़ के एक जानवर यहाँ पर लाए गए हैं यहाँ पर लोगों का हुजूम है भीड़ है हम यहाँ से गुजर रहे थे तो हम समझे पहले कि यहाँ शादी हो रही है क्योंकि बाहर जो है वो बहुत सारे लोग पॉपकॉर्न वगैरह बेच रहे हैं कुल्फियाँ आइसक्रीम वगैरह बेच रहे हैं ये जानवर आप देख रहे हैं मेरे से हाइट में मेरे से ऊपर जा रहा है तो यहाँ हम मौजूद हैं हम भाई से बात करते हैं कुछ जानवरों के बारे में पूछते हैं कि क्या सिलसिला है क्या तरीक़ेकार होता है इनका अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं तो सर जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है यहाँ पर माशाल्लाह ये भीड़ लगी हुई है ये जानवर बे, बेचने वाले हैं या क्या सिलसिले ये बेसिकली हमारे अपने कुर्बानी के जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह और ये अल्लाह की रजा की खातिर जो है वो पाले जाते हैं पूरा साल और उसके बाद ये अल्लाह की ही रज़ा की खातिर जो है वो कुर्बान किए जाते हैं और मतलब ये शौक़ है एक हम लोगों का कि हम लोग पलवाते हैं इन जानवरों को पूरा साल और उसके बाद फिर ईदरबा पे जो है वो इसको हलाल करते हैं बाह करते हैं और अल्लाह की रजा की खातिर जो है वो इसको करते हैं ये वो वाला सिलसिला तो नहीं है वो घर के ऊपर वो पल रहे हैं फिर वो क्रेन से उतर रहे हैं और वो... नहीं नहीं वेसिकली एक जानवरों के साथ और अपने साथ भी एक ज़्यादी वाली बात होती है क्योंकि जानवरों को ख्याल रखना ईदा के लिए बहुत अहमियत रखता है ठीक है ना ये बेसिकली जानवर जो है वो पूरा साल पाले जाते हैं ठीक है न और फार्म हाउस के ऊपर पाले जाते हैं मुख्तलिफार्म हैं जहाँ पे हम लोग अपने मुख्तलिफ जानवर पलवाते हैं ठीक है ना तो ये है कि छतों के ऊपर नहीं हम पालते हैं। हम फार्म हाउसेज के अंदर मुनासिब तरीके से पलवाते हैं तो ये फार्म हाउस का अगर बता बताना चाहें देखिए मुख्तलिफार्म हैं तो उसके अंदर अच्छा, में अच्छा, मतलब अच्छा, वो फिर एक सही। मार्केटिंग सही, सही बिल्कुल बिल्कुल नहीं बस ये है कि हम लोग अपने शौक के उससे पलवाते हैं बिल्कुल ठीक हो गया अच्छा ये जानवर कटते भी यहीं पर ही होंगे तो इनकी कीमत वीमत का कुछ बता सकते कीमत देखिए क़ुरबानी के जानवर के लिए बहुत ज़रूरी जो अहमियत रखती है चीज़ है वह खूबसूरती सेहत और ये तमाम चीज़ें कीमत इतनी अहमियत नहीं रखती है तो मैं गुज़ारिश ये करूँगा कीमत के ऊपर इतना जोर ना दिया जाए खूबसूरती को देखा जाए

गोश्त ये वही मैंने आपको बताया ना कि अल्लाह की रजा की खातिर जो है ये बांटा भी जाता है तकसीम हो जाता है बिल्कुल ज्यादातर ये बांटा जाता है और जो अपने रिश्तेदार है दोस्त अहबाब हैं या उनको जो भी मामला होते हैं वो इस तरीके से होते हैं ये बेसिकली अल्लाह की ही रजा की खातिर पाले जाते हैं और उसके बाद कुर्बान किए जाते हैं शा, सॉरी शान पाकिस्तान अच्छा शान पाकिस्तान पा, नाम है जी इसका दिखा के पीछे हो गया था अच्छा ये कुछ लोगों के दिल में ये बात होती है यार ये सब दिखावा करते हैं तो उन लोगों के लिए देखिये बात यह है कि हर बंदे की पॉजिटिव अप्रोच होनी चाहिए सोच होनी चाहिए जितनी आपकी इस्तात हो उस हिसाब से आप कुर्बानी करें तो जाहिर सी बात है जब इस्तात है तो उसी हिसाब से कुरबानी भी की जा रही है जरूरी नहीं बकरे भी पलवाए जाते हैं ठीक है ना और बकरों को भी जो है वो मुख्तलि नसल के बकरे होते हैं और उसी हिसाब से उनकी खुराक होती है और ये तमाम चीजें उनके उसी हिसाब से रखी जाती है तो जो शौक़ रखते हैं पालने के लिए तो उनको क्या मैसेज देंगे और जो थोड़ा से गड़बड़ बात करते हैं जो दिल दुखाने वाली उनको दोनों को क्या मैसेज देखिए जो दिल दुखाने वाली बात करते हैं उनके लिए बेनतहा दुआएँ हैं और ये है कि अल्लाह ताला उनको तोफ़ी अदा करे और इसके हलाल में बरकत दे ताकि वो भी कुर्बानी कर सकें और जो लोग शौक़ में करते हैं उनको ये गुजारिश करूँगा कि वो जिस तरीक़े से कर रहे हैं वो अल्लाह की दर की खातिर करते रहे इन शाली अल्लाह तौल इसमें और मजीदी बरकर डाले हैं जैसे हम यहाँ देखा हमने बहुत आप लोगों ने एहतियात के एक कंकर ना छुबे तो एहतियातें क्या क्या एहतियात देखें सबसे मेन एहतियात जो है वो बच्चों की एहतियात की जाती है क्योंकि ये बच्चों का त्यौहार ज़्यादा खुशी का होता है जिसके अंदर बच्चे जो है वो गाय बकरे होते हैं या दुम्बे भेड़े होती हैं उनके साथ खेलना कूदना पसंद करते हैं या पिक्चर्स बनवाना या वीडियोज़ बनवाना पसंद करते हैं तो वो उसी हिसाब से जो है वो एहतियात बहुत ज़रूरी की जाती है बाकी जानवरों के हिसाब से ये कि इनका टाइम पे खाना पीना है इनकी मिट्टी जो है वो रेत का ये एहतमाम किया जाता है ताकि इनके बैठने में उठने में ये तमाम चीज़ों की बड़ी एहतियात बरती जाती है सही नाजरीन आप देख रहे होंगे कि चारों तरफ इसके तीनों तरफ एक तरफ तो दीवार है तीन तरफ ये एक बाउंड्री बनाई हुई है कि ये भाई ने जैसे बताया कि बच्चा कोई या लेडीज़ या कोई इस इन जानवरों के करीब क्योंकि जानवर का कुछ पता नहीं होता बिल्कुल ऐसे ही और अगर आप थोड़ा सा कैमरा घुमा के दिखाना चाहें तो आप आगे की तरफ भी दिखा सकते हैं कि माशाल्लाह बच्चे हैं अब जैसे जैसे देखें बच्चा आ रहा है अब ज़ाहिर सी बात है बच्चों को तो नहीं अंदाज़ा होता ना वो शौक में आ जाते हैं तो इसी वजह से रस्सी बांधी जाती है ताकि एक एहतियात रहे माँ बाप की तरफ से भी हमारी तरफ़ से भी कि बच्चे खुशी खुशी देखें जानवरों को सब अपनी खुशी को भरपूर इंजॉय करें अच्छा ये कोई अगर यहाँ आके देखना चाहे तो क्या एड्रेस, एड्रेस, एड्रेस है एड्रेस जो है वो बेसिकली गुलशन इकबाल ब्लॉक वन कहलाता है ये और मोशी मोड़ कहलाती है जगह कॉन्टीनेंटल बेकरी के बिल्कुल पीछे वाली गली है ये चले जी बहुत मेहरबानी शुक्रिया आपसे मिलके अच्छा लगा जानवर देख के दिल खुश हो गया जी आप लोग भी हमें दुआओं में याद रखिएगा अपना ख्याल रखिएगा इन मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में जब तक असल वरम्ह वर्क